गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं वन प्लस नॉट सी E6 और फ़ोन आपके फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है तो साउंड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है दोस्तों। 100% प्रॉब्लम साउंड की सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला काम, फ़ोन के सेटिंग्स में आ जाइए। फ़ोन के सेटिंग्स में आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे शो होता है। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे ऊपर सर्च बार दिख रहा होगा सेटिंग में। सबसे ऊपर सर्च बार पे आप क्लिक करिए। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना मोनो, YMO या नो, मोनो लिख के सर्च करना है। मोनो ऑडियो नाम से ऊपर ऑप्शन मिल जाता है। मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए। मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद ये मोनो ऑडियो का ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद होगा तो आपको इसको ऑन कर देना है। मोनो ऑडियो के ऑप्शन को आप इसको बंद होगा तो इसको ऑन करिए। इसके बाद ये जो आपके फ़ोन में ऑडियो बैलेंस है नीचे एक साइड, इसको आप लेफ़्ट साइड करिए या राइट साइड करिए या सेंटर में। आप पहले कोई म्यूजिक चला के चेक कर लीजिए लेफ़्ट में, राइट में या सेंटर में, कहाँ पे करने पे इसको आपके फ़ोन में बेटर साउंड मिल रहा है वहीं पे करके इसको छोड़ दीजिए। साउंड प्रॉब्लम दोस्तों 100% सॉल्व हो जाएगी।